आइए। आइए देखते हैं, मजा आएगा। एक्सक्यूज मी, जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम करण। अच्छा करण जी, ये बताइए बचपन और जवानी में क्या फर्क है? अरे सबसे बड़ा फर्क तो यही है, जब हम बचपन में सोते थे ना तो साला भूत के सपने आते थे, और अब जब सोते हैं ना तो केवल ये बातें बताई नहीं जाती, एक नंबर के छिनरा। बड़ा हरामी है।